आज हम बनाएंगे हेल्दी हर्बल काढ़ा, जिसे इम्यूनिटी बूस्टर भी कहा जाता है। ये काढ़ा रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने में भी हमें मदद करता है। तो काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए 5 कप पानी, 10 से 15 तुलसी के पत्ते, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा टुकड़ा पिसा हुआ अदरक, सेंधा नमक स्वाद अनुसार, 1 चम्मच काली मिरी का पाउडर और 1 चम्मच अजवाइन। अब हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हम एक पतीले में 5 कप पानी, 10 से 15 तुलसी के पत्ते, किसा हुआ अदरक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काली मिरी का पाउडर और स्वाद अनुसार सेंधा नमक डाल लेंगे। अब हम गैस ऑन करके काढ़ा 4 कप होने तक उबाल लेंगे। हमें गैस की आंच धीमी रखनी है। हम काढ़ा को थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच से चलाते रहेंगे ताकि सारे मसाले और उनके तत्व अच्छे से मिक्स हो जाए। ये काढ़ा ऐसी सामग्री से बनाया है जो सबके घर में आसानी से मिल सकती है। ये काढ़ा पीने से हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ती है। इससे अगर हम सर्दी या बुखार होने पर दिन में 3 बार आधा कप पिए तो वे राहत देता है। अब हम इसे आधा ढककर उबालने रख देंगे। हम बीच बीच में काढ़ा को चम्मच से चलाते रहेंगे। काढ़ा उबलकर 4 कप जितना हो गया है, तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और उसे छानकर 4 कप में सर्व कर लेंगे। अब हम हर कप में एक छोटी चम्मच नींबू का रस डालकर अच्छे से मिला लेंगे। तो अब हमारा काढ़ा पीने के लिए तैयार है।